दोस्तों इस वीडियो में हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं एकदम स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप अपने वीडियो में थप्पड़ मारने की आवाज़ लगा सकते हैं। दोस्तों जैसे कि हमारी वीडियो का आपको टाइटल से पता चला होगा कि हाउ टू ऐड स्लैप साउंड इफेक्ट इन वीडियो बाय काइनमास्टर एडिटिंग ट्यूटोरियल्स। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। अपनी बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है क्योंकि हम आपको स्टेप बाय स्टेप इसमें बताने वाले हैं कि आप अपनी वीडियो में कैसे स्लैप साउंड इफेक्ट यानी थप्पड़ मारने की आवाज़ लगा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं अपनी इस छोटी सी वीडियो को बहुत ही नॉलेज के साथ में। तो आइए, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप टिकटॉक के लिए यूज़ करते हैं अपनी वीडियोस को तो आपको यहाँ पे 1.16.9 वाला अगर आप यहाँ पे चूज़ करेंगे तो ये यूट्यूब के लिए हो जाएगा। जो सेकंड वाला है वो आपका टिकटॉक के लिए हो जाएगा, जो थर्ड वाला है वो आपका इंस्टाग्राम के लिए। तो दोस्तों हमें अभी फ़िलहाल एडिट करना है यूट्यूब के लिए, तो हम पे 16.9 वाला है, हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे कुछ हमारे सामने ऐसा इंटरफेस निकल कर आ जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बता दूंगा, आप जिस वीडियो में अपनी स्लैप साउंड इफेक्ट ऐड करना चाहते हैं उस वीडियो को आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों जैसे कि मैं अपनी फ़ाइल को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये वाली रही वो फाइल जिनको मैंने सेलेक्ट कर लिया है। तो दोस्तों अभी मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखाऊंगा तो इसमें आप देखेंगे कोई भी वॉइस नहीं आ रही है। तो दोस्तों ये वाली फ़ाइल जो थोड़ी दिक्कत कर रही है तो इस वाली को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब दोस्तों इस वाली फ़ाइल को मैं आपको चला के दिखा देता हूँ। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं कोई भी यहाँ पे स्लैप आपको जो साउंड है वो यहाँ पे आपको नहीं देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पे ऐड कैसे करें। तो दोस्तों सिंपली जैसा कि आपको इस पर क्लिक करना है और जबकि ये हाथ इसके पास में आ रहा है आपको वहीं पे पॉज कर देना वीडियो। जैसे कि दोस्तों मैंने यहाँ पे इतने पे सेलेक्ट कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे ऑडियो वाले सेक्शन में आपको जाना है। मैं आपको बता दूँ स्लैप साउंड इफेक्ट आप जाके बिडमिट या यूट्यूब में सर्च करें ना, वहाँ से जाके आपको एक साउंड मिलेगा जो कि थप्पड़ मारने की आवाज़ कहलाता है। तो दोस्तों उसे हम इंग्लिश में स्लैप साउंड इफेक्ट करते हैं, उसको आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। दोस्तों मैंने अपने फ़ोन में ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो मैं यहाँ पर उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे स्लैप साउंड इफेक्ट लिख के आ रहा है। अब दोस्तों मैं आपको इसका जो वॉइस है वो आपको सुना दे। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा अभी आपको स्लैप साउंड की इफेक्ट की जो आपको आवाज़ आई। तो दोस्तों सिंपली हम इसको प्लस कर लेंगे और जैसे हम यहाँ पे इसको प्लस करेंगे और दोस्तों वीडियो की जो वॉल्यूम है उसको यहाँ पे हम यहाँ पे डाउन कर देंगे बिल्कुल। सॉरी, इस वाले सेक्शन में जाके जो वीडियो की वॉइस है वो एकदम कम कर देंगे ताकि कोई भी एक्स्ट्रा नॉइस ना आए। तो दोस्तों जैसा कि अब हम आपको अपनी वीडियो प्ले करके दिखा रहे हैं। दोस्तों जैसा कि अभी आपने देखा जो हमारे जो स्लैप साउंड इफेक्ट है वो हमारी वीडियो में बहुत आसानी से हमने ऐड कर दिया है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप भी ऐड कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि हमने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि हमारे चैनल पे एडिटिंग से रिलेटेड सारे कंटेंट आपको ही मिलेंगे। दोस्तों हमारा निश सिर्फ और सिर्फ एडिटिंग के ऊपर है। दोस्तों हम एडिटिंग की जो निश पे काम करने वाले हैं, आपको चाहे वो ऐप फोटो एडिटिंग हो या वीडियो एडिटिंग हो, आपको हमारे चैनल पर ट्यूटोरियल्स मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर करना और दोस्तों ऐसी वीडियोस देखने के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबा लेना ताकि कोई भी हम अपडेट दें अपने चैनल पे तो आप उससे मिस ना कर पाएँ। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे ज़रूर पूछना, उसका आंसर हम आपको ज़रूर देंगे। तो तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय एंड टेक केयर।